नहीं, ये भी नहीं। ये तुम्हारे साथ भी होता होगा ना, कोई स्पेसिफिक साउंड इफेक्ट का ना मिलना। और क्या तुम भी मेरी तरह परेशान हो YouTube पर साउंड इफेक्ट ढूंढ ढूंढ कर और अपने फेवरेट इंस्टाग्रामर के साउंड इफेक्ट पैक्स डाउनलोड कर करके? तो चिंता की बात नहीं दोस्तों, अब तुम अपने साउंड इफेक्ट खुद बना सकते हो। आओ बताता हूँ कैसे। नहीं, कोई बड़े स्टूडियो में नहीं जाना है तुम्हें, अपने घर बैठे बैठे बनाएंगे। इस एप्लीकेशन की मदद से सिर्फ तुम ड्रैग करके अपने साउंड इफेक्ट्स बना सकते हो। यह है क्रोटोस स्टूडियोज जो भी है। यहाँ पर तुम्हें बहुत सारे फुटस्टेप्स, वुशेस, वेदर, व्हीकल, इतने सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे और सिर्फ तुम ड्रैग करके अपना साउंड इफेक्ट रिकॉर्ड कर सकते हो। और रिकॉर्ड होने के बाद तुम अपने साउंड इफेक्ट को यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो अपने एडिटिंग सॉफ्टवेयर में। सिंपल। इस ऐप के लिंक के लिए कमेंट करो SFX, या फिर तुम मेरे बायो में लिंक पे भी जा सकते हो। और बाकी एडिटिंग टिप्स के लिए इस रील को शेयर करो।